रेगिस्तान के बीच वाले पेड़ पर तोता अपने चूजों के साथ रहता था। एक दिन जब तोता दाने ढूंढने गया हुआ था, तभी एक चालाक सांप धीरे धीरे पेड़ पर चढ़ने लगा। चूजे डर से कांपने लगे। तभी तोता लौट आया और उसने तुरंत खतरे को पहचान लिया। वह जोर जोर से पंख फड़फड़ाने लगा और सांप की आंखों पर चोंच से वार किया। सांप फुफकारता हुआ नीचे गिरा और रेत में सरकता हुआ दूर चला गया। तोते ने राहत की सांस ली और बोला, घर की रक्षा करना सबसे बड़ी बहादुरी है। अब आप भी लाइक और सब्सक्राइब कर दो।